ਫਜਿਲਕਾ ਪਲੱਸ ਵੱਲੋਂ ਅਬੋਹਰ ਦੇ ਖਾਲਸਾ ਕਾਲਜ ਬਾਹਰ ਹੋਈ ਫਾਇਰਿੰਗ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਵਿੱਚ ਸੁਲਝਾਇਆ ਗਿਆ ਤਿੰਨ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਜਿਸ 16 ਤਾਰੀਖ ਨੂੰ ਖਾਲਸਾ ਕਾਲਜ ਅਬੋਹਰ ਵਿਖੇ ਇੱਕ ਇਨਸੀਡੈਂਟ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਇਆ ਸੀ ਜੇ ਵਿੱਚ 25 ਤੋਂ 30 ੁੰਡੇ ਕਾਲਜ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਜੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋਈ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਹੋਈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜੜੀ ਹੈਗੀ ਫਾਇਰਿੰਗ ਵੀ ਹੋਈ जो so, एक इमीडियट प्रॉम्प्ट एक्शन करते हुए अपने राउंड अप की वेपन ऑफ ऑफेंस इन लैस दैन वन आवर रिकवर किया गया एड लाइक टू स्पेली कॉमेंड माई टीम लैड बाय डीएसपी अबोहर अरुण मुंडर

सो दीज ग्रुप ऑफ ब्रेव पुलिसमैन हुआ स्टैंडिंग बिहाइंड मी इन्होंने फॉर मोर देन टू किलोमीटर्स उन्होंने पिछे भाग के उन्होंने राउंड अप किता सिंगल हैंडेडली सो दिस शोज द कमिटमेंट ऑफ फाजिल्का पुलिस दैट एनी क्राइम एंड स्पेशली जी लोकल क्राइम है कोई भी ऐसा बंदा या कोई भी ऐसा व्यक्ति जो लोकल पीस को और सेफ्टी सिक्योरिटी को डिस्टर्ब करेगा उसको हम छोड़ेंगे नहीं एंड वी विल राउंड दैम अप ਐਸ ਸੂਨ ਐਸ ਪੋਸਿਬਲ ਮੈਮ ਰੀਜ਼ਨ ਕੀ ਸੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਰੀਜ਼ਨ ਸੀ ਉਹ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਕਾਲਜ ਦੇ ਬਾਹਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਇਨਫੋਰਮਲ ਗਰੁੱਪਸ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਸੀ ਐਂਡ ਇਟ ਵਾਸ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਦਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਆਫ ਦੋਜ਼ ਇਨਫੋਰਮਲ ਗਰੁੱਪਸ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਇਹ ਗਰੁੱਪ ਸੀ ਇਹ ਉੱਥੇ ਆਇਆ ਸੀ ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਪੋਸਟਰਸ ਲਾਣੇ ਸੀ ਦੈਨ ਦਾ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਗਰੁੱਪ ਕੇਮ देयर ਐਂਡ ਦੈਨ ਦੇ ਹੈਡ ਐਨ ਆਲਟਰਕੇਸ਼ਨ ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋਈ ਇਸ ਮਸਲੇ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਫਰਸਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸੌਨ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆਈ

डेटेड सोलह चार चौबीस अंडर सेक्शन तीन सौ सात सिक्सटी एट वन फोर्टी पच्चीस सताइस एक्ट सो यू कैन सी हमने बहुत सख्त पर्चा जो है इसमें दिया है और हमने बहुत स्ट्रिजेंट व्यूज लिया है इसमें तीन बंदे जड़े वो अरेस्ट हैं अरेस्ट हुए हैं उन्होंने डिटेल्स हेगे मुकेश कुमार एलियस गुड्डू पंडित जतिन कुमार एंड हरीश कुमार उर्फ हरी ये जेड़े तीनों हैंगे इनदा एक प्रीवियस क्रिमिनल रिकॉर्ड भी हैगा और स्पेशली हरीश कुमार ये पिछले साल राजस्थान पुलिस वालों भी अरेस्ट हुआ और इससे ऊपर एफआईआर रजिस्टर हुई जिसमें इसने उसे लोकल एक प्रॉपर्टी डीलर बिजनेसमैन को थ्रेट किया और उससे फिरौती मांगी सो व्हेन ही वाज बीइंग पॉट बाय राजस्थान पुलिस तो उस वेले जेड़ा हैगा एनु गोली भी पड़ी सी जेड़े हेंगे इन अध्यक्ष मुकेश कुमार एक और गुरु पंडित के दो पर्ची हेंगे जी एक पर्चा है मुकदमा नंबर बयानबे थाना खुया सरबर नेक्स्ट इस एफआईआर नंबर 64 by 23 थाना सदर बोहर जतिन कुमार एफआईआर नंबर 92 खुया सरबर 64 सदर बोहर एंड हरीश कुमार रोड फरी ये तो एफआईआर है 147 थाना बाहवाला एंड नंबर एफआ Uh, थाना जवाहर नगर श्रीगंगानगर सो so यू कैन सी कि ये तीनों नॉट द स्टूडेंट्स ऑफ द कॉलेज बट देवर हु हैड कम देयर ओनली टू इनसाइट एंड क्रिएट प्रॉब्लम सो वी हैव टेकन अ वेरी स्ट्रिक्ट व्यू इन दिस वी विल आइडेंटिफाई ईच एंड एवरी पर्सन हु वॉज देयर और जिसने उधर वहां पर या तो इंसाइट किया या गुंडागर्दी की उस अकेले अकेले बंदे को हम आइडेंटिफाई करके हम अरेस्ट करेंगे इसमें हमने बाय नेम पर्चा दिया है अगेंस्ट द अदर फोर एक्यूज उनके नाम मैं अभी आपको डिस्क्लोज़ नहीं कर रही हूँ बिकॉज दे आर येट टू बी कॉल्ड सो वंस दे विल बी कॉल्ड वी विल लेट यू उसके राउंड फायर किए जी चार राउंड इसमें फायर हुए खाव का मुंडे तो नहीं जी जैसे की मैंने कहा की जो हमने अरेस्ट किए है स्टूडेंट ऑफ द कॉलेज किया किसी ने देखियेट इज येट टू बी वेरीफाइड अभी हमारे प्रिलिमिनरीगेशन में कोई बात नहीं आई जो इंसिडेंट हुआ वो भी कॉलेज के अंदर नहीं हुआ वो कॉलेज के बाहर हुआ है ऑन द मेन रोड हुआ

तो जब हमें कॉन्फर्मेशन मिलेगा हम आपके साथ शेयर करेंगे मैम जो लड़के पकड़े गए उनका कोई बड़े गैंग से ताल्लुक आता है जैसे देखिए अभी प्रिलिमिनरी इट इज वे टू अर्ली टू कॉमेंट बट आर लिंकेजेस जो की निकल के आ रहे हैं विद बिग गैंगस्टर्स वेरीफाई करने के बाद हम आपको इस से पहले भी कोई वार्ता दोस्तों सामने आ अभी आज हम कर रहे हैं वो वेरीफाई क्योंकि ये कल ही हुआ है इंसिडेंट और कल ये बंदे पकड़े गए हैं तो आगे जैसे जैसे उनकी हम रिमांड अभी हमने पेश किया है और उनकी हम रिमांड लेंगे अभी तो उसके ड्यूरेशन में जो वो नई डेवलपमेंट होंगे हम आपको दिखाएंगे एंड यू कैन सी की जो मेरी टीम पीछे खड़ी है इसमें वन ऑफ आर कॉन्स्टेबल इवन हैज इंजरीज ऑन हिज हैंड सो जब ये बंदे भज रहे तो उस तो बाद जब इन्हों का इन, पीछा किया गया तो फिर ये इंजरीज आई चार फायर ਮੈਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ ਉਹ ਇਹ ਪੇੜ ਲੜਨ ਲੜਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਪੇੜ ਆਏ ਸੀ ਨਾ ਵੈਸੇ ਕੁਝ ਫਰੈਂਡਸ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀਲੀ ਸਾਡੀ ਪੁੱਛਕਿੱਚ ਤੇ ਗੱਲ ਰਿਵੀਲ ਹੋਈ ਕਿ ਇਹ ਗਰੁੱਪ ਆਇਆ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੋਸਟਰ ਲਗਾਉਣੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਜਿਹੜਾ ਦੂਜਾ ਗਰੁੱਪ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਉੱਥੇ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇਹ ਮੌਕੇ 'ਚ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਇੱਕ ਲੜਾਈ ਝਗੜਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵੱਧ ਗਿਆ ਔਰ ਹੋ ਚ ਫਾਇਰ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਪੋਸਟਰ ਦਿੱਸਦੀ ਦੇ ਸੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਬਾਰੇ ਕਾਲਜ ਦੇ ਸੀ ਐਸਾਇ ਸੈਡ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮਲ ਜਿਹਾ ਗਰੁੱਪ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ और वो प्रधानगी विच इज नॉट वैलिड एंड विच इज नॉट रेकग्नाइज्ड बाय द कॉलेजेस, ये इनफॉर्मली अपना प्रधान चुनना चाहती